खांसी के सिरप के बारे में आज मैं बताने जा रहा हूँ। मेडिसिन एक्सल ज्ञान पे आप सभी का स्वागत है। मैं आई मंसूरी और इसी तरह के वीडियो आपको पसंद है तो हमारे मेडिसिन एक्सल ज्ञान को सब्सक्राइब करना ना भूलें। उसके बगल में बेल आइकन के बटन को ऑल पे प्रेस करें। आज मैं कुछ दवाइयों के बारे में बतलाने जा रहा हूँ, सजेस्ट करने जा रहा हूँ, जिसमें कि आप सबों ने देखा होगा कि सिरप में सूखी खांसी हो या गीली खांसी हो, उसमें कुछ सिरपें चलाई जाती है। तो उस सिरप के बारे में बतलाने जा रहा हूँ। गुआफेसिन नंबर 1 पे आप लोग कोई सिरप देखे होंगे, गुआफेसिन लिखा रहता है। वह उसका उपयोग लंबे समय तक सांस लेने में तकलीफ हो रही है, सांस लेने में कोई कठिनाई होती है तो उसको दिया जाता है। अब टर्बुटालाइन सिरप में डाली हुई रहती है, जो सॉल्ट नेम होती है कि फेफड़ों में पहुंचने वाली हवाओं को, श्वास लेने में हो रही कठिनाई को खोल करके श्वसन नली में कष्ट को दूर करके इसका काम होता है कि श्वसन नली को सही करना। नंबर 3 पर आप लोगों ने देखा होगा ब्रोमहेक्सिन, जो कि सॉल्ट नेम होता है। इसका काम होता है कि बलगम, स्राव को रोकना, वायु मार्ग के नलियों को खोलना और फेफड़ों में हो रही बलगम उत्पादन को बंद करना। बलगम को चिपचिपा अगर निकल रहा तो उसे डाइल्यूट करना और वायरल प्रवेश से मुक्ति दिलाना फेफड़ों को। आप लोगों ने देखा होगा 4 नंबर पे आता है फेनिलेराइन, जो भी और यह सिरप में डाले हुई रहती है, जो कि सर्दी जुकाम, नाक और कान में हो रही सूजन को भी इसे दिया जाता है। क्लोरोफेनिरामाइन, यह भी सिरप में डाली हुई रहती है, जो आप लोगों ने देखा होगा। इसका उपयोग होता है छींकने में, खुजली होने में, आँखों से पानी आने में और नाक से पानी आने पर इसका उपयोग, नाक बहना, यह एंटीहिस्टामाइन होता है। अब नंबर 6 पे आप लोगों ने देखा होगा डेक्स्ट्रोमेथाफर्न, जो कि यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है डेक्स्ट्रोमेथाफर्न। यह सांस लेने में आ रही है कठिनाई को दूर करता है। धूम्रपान से हो रही है कठिनाई, जो लंबे समय से धूम्रपान का या सिगरेट या बीड़ी का पीते हैं, उनमें आ रही है खांसी की प्रॉब्लम को यह दूर करता है। और कफ से मुक्ति, जैसे कि सूखी खांसी रहेगी, कफ ना निकलता हो, उससे भी यह राहत देने का कार्य करता है। अब एग्जाम्पल के लिए कोसम सिरप में देखिए, डेक्स्ट्रोमेथाफर्न प्लस फेनिलेराइन प्लस क्लोरोफेनिरामाइन, यह तीनों सॉल्ट होते हैं और ब्रांड नेम है कोसम। इसका उपयोग किया जाता है। उसी तरह के नंबर 2 में देखिए कि एस्कोडेक्स सिरप में भी यह डेक्स्ट्रोमेथाफर्न तथा फेनिलेराइन प्लस क्लोरोफेनिरामाइन इसमें मौजूद है। नंबर 3 पर आता है ZXSP, जिसमें कि डेक्स्ट्रोमेथाफर्न और क्लोरोफेनिरामाइन इसमें भी डाला हुआ है। सस्पेंशन ZXV, जिसमें कि क्लोरोफेनिरामाइन प्लस पैरासीटामोल प्लस फेनिलराइन इसमें भी डाला हुआ है। और कोरेक्स DX, जिसमें कि डेक्स्ट्रोमेथाफर्न प्लस क्लोरोफेनिरामाइन इसमें भी डाला हुआ है। DX में
जो कि सॉल्ट होते हैं। इसी तरह के वीडियो प्राप्त करने के लिए सबसे पहले हमारे चैनल मेडिसिन एक्सेल ज्ञान को आप लोग तहे दिल से सब्सक्राइब कर लें और लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और प्यारा सा कमेंट करें। अगर मैंने जल्दी में बोल दिया है, अगर समझ में नहीं आया तो फिर से दोबारा इस वीडियो को देख लें, जिससे आपको आसानी से समझ में आएगा। थैंक यू।